भाई का वीडियो ला सकते थे भाई, बहुत मजा आएगा, बहुत फनी कॉमेडी भाई ला सकते थे भाई, बहुत मजा आएगा। अबे कहाँ ले गया था? अबे बाबा को बोल गया था, ले आया है। बाबा बोले तुम चलो हम पहुंच गए हैं। बैठ गया बाबा के ऊपर। देखा बाबा, ऐसे ही सबको परेशान करता रहता है, कभी इसके ऊपर कभी उसके ऊपर। इसका खांसी किसी तरह से ठीक कर दीजिए। ऐसे ठीक कर दीजिए पापा जी। साला कर क्या रहा है यहाँ पे? और अभी तो रुको, मंत्र पढ़ रहा। अब बस खाली एक बार ये ताबीज इसके गले में बांध दो, फिर देखो खांसी का। देखा बाबा कितना खतरनाक खांसी है, इसको ताबीज पहना दीजिए किसी तरह से बाबा। चलो भाई देखो अब मैं क्या। बाबा बाबा